नमस्कार दोस्तों, अगर आपको लगातार काशी, गले में जलन रहने की शिकायत रहती है तो लगभग आपको 10 ग्राम अदरक को बारीक कूटकर उसमें लगभग 2 से 3 ग्राम दालचीनी का पाउडर मिलाकर इस टुकड़े को अपने मुंह में रखकर लगभग 10 से 15 मिनट तक चूसना चाहिए। ऐसा करने से आधे घंटे में आपके गले में होने वाली जलन ठीक हो जाती है। और इस नुस्खे का इस्तेमाल लगातार अगर आप 3 दिन तक करते हैं तो ये आपकी कितनी भी पुरानी से पुरानी काशी को ठीक करने के लिए कारगर साबित हो सकता है।